दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पोको X3 प्रो मोबाइल की एयर स्पीकर के साथ तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपने इसका बैक कवर खोलना है। बैक कवर खोलने का तरीका आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो उस लिंक पर क्लिक करके वो वीडियो देख लो। बिल्कुल उसी तरह आपने इसका बैक कवर खोलना है। बैक कवर खोलने के बाद इसके ऊपर हिस्से के जितने भी पेज है सारे पेज खोल ले, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए। पेज खोलने के बाद इसका जो ब्लैक कलर का ये चौड़ा सा कवर है ये हटा दे। तो दोस्तों ये हटाने के बाद सबसे पहले आपने इसकी बैटरी को डिस्कनेक्ट कर देना है। उसके बाद ये सारे जैक निकाल ले, डिस्प्ले वाले, चार्जिंग फ्लेक्स वाले, फिंगर वाले, और इसका सिम ट्रे निकाल दे। सिम ट्रे निकालने के बाद मेन बोर्ड को मोबाइल के पैनल से बाहर निकाल दे। और इस कैमरे का जो ग्लास है ये कैमरे वाला ये निकाल दे। इसके नीचे एक पेच लगा होता है मेन बोर्ड पर। तो अगर आप ये नहीं निकालोगे, मेन बोर्ड निकालोगे, तो आपका मेन बोर्ड भी ख़राब हो सकता है। तो आप देख सकते हैं ये फ्रंट कैमरे के नीचे एक पेच लगा हुआ है, तो उस पेच को ज़रूर खोलना है। तो दोस्तों पेज खोलने के बाद इसका जो मेन बोर्ड है वो मोबाइल के पैनल से बाहर निकाल दे। तो मेन बोर्ड के नीचे फ्रंट कैमरे के साथ आपको दिखाई देगा इसका एयर स्पीकर, तो इसको बाहर निकाल दे। पहले इसके रिबन को निकाल दे। इसके नीचे गम लगा होता है, ये थोड़ा सा सख्त लगा होता है। इसके बाद इसका जो एयर स्पीकर है इसको बाहर निकाल दे। तो दोस्तों इस तरह इसका एयर स्पीकर होता है। अभी इसमें दूसरा नया एयर स्पीकर लगा ले, और इसका जो रिबन है वहीं पर लगाना है, क्योंकि इसके मेन बोर्ड के फ्रंट जो होते हैं इसके साथ लगते हैं, तो फिर ये काम करता है। अगर इसमें थोड़ा सा भी फ़र्क हुआ तो फिर ये काम नहीं करेगा। अब इसमें मेन बोर्ड रख दे, मोबाइल के पैनल में मेन बोर्ड को लगा दे। मेन बोर्ड लगाने के बाद इसमें चार्जिंग फ्लेक्स स्ट्रिप वाला जैक लगा ले और डिस्प्ले वाले जैक लगा ले। अभी मेन बोर्ड में जो पेच आपने जहाँ से उतारा था वहाँ पर पेच लगा ले, और इसमें फिंगर का जो जैक होता है रिबन का वो जैक भी लगा ले, और इसमें फ्रंट कैमरा भी लगा ले। फ्रंट कैमरा लगाने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी एहतियातन आप उसको निकाल दे। और इस पर ये बैक कैमरे है, इसका जो ग्लास होता है वो लगा ले, और बैक कैमरे के जैक लगा ले, और इस पर ये कवर रख दे। तो दोस्तों कवर रखने के बाद इस पर पेच लगाने हैं। तो दोस्तों इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने इस पर बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर लगा ले। तो दोस्तों बैक कवर लगाने का तरीका आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके वो वीडियो देख लो। बिल्कुल इस तरह आपने इसका बैक कवर लगा देना है। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।